Hello and welcome to Newsclick. I'm Paranjoy Guha Thakurta, and with me here in the studio, I have Senior Advocate of the Supreme Court of India, Dinesh Dwivedi. Thank you, Dineshji, for coming here. Thank you. We are going to discuss what are the options before the Supreme Court of India after its judgment of the 14th of December and the government's application, the Union government's application to change, modify, alter that judgment. And what are the implications for the entire controversy surrounding the purchase of Rafale fighter aircraft? Dinesh ji, ye jo ladaku viman, teen judges, Chief Justice of India, Ranjan Gogoi, Justice S.K. Kaul, Justice K.M. Joseph ne ek judgment diya. Aur judgment ka ek chota sa hissa main parke aapko, hum parke sunate hain. Aur isme inhone jo kaha, sab log ekdam bilkul aashchirj ho gaye hain. Ye jo pura jo judgment hai, inka conclusion mein inhone likha ki we find no reason for any intervention by this court on the sensitive issue of purchase of 36 defense aircraft by the Indian government. And now, after that, the government has issued an application to amend it. On the pricing issue, the Supreme Court has stated the pricing details have been shared by the Controller and Auditor General of India. And the report of the CAG has been examined by the Public Accounts Committee, and only a redacted portion of this report was placed before Parliament and is in the public domain. And the Chief of the Air Staff is stated to have communicated his reservation regarding the disclosure of the pricing details, including the details pertaining to the weaponry, etc. Kyunki ye agar ye sara suchna sarvajanik aa jata hai to ye rashtriya suraksha ke liye kharab hai. Phir iske baad Rahul Gandhi ne ek media conference kiya aur unhone bataya ki ye to CAG ka to report to aaya hi nahi aur ye CAG ka report jab पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में जाएंगे जो सांसदीय समिति है जिसका अध्यक्ष है मल्लिकार्जुन खारगे जी वहां उनके पास पहुंचा नहीं फिर सरकार ने एक एप्लीकेशन दिया बोला इसमें कुछ गड़बड़ है कहीं यह तो सच नहीं है और इन्होंने लिखा दैट जहां पे लिखा है द गवर्नमेंट हैज ऑलरेडी शेयर्ड उसके होना चाहिए फैक्ट ये past tense में होना चाहिए कि will be shared ऐसा कुछ is के जगह has been होना चाहिए तो सब लोग समझते हैं कि how is this possible और इसके बाद सब लोग को लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा क्यों जजमेंट दिया और लग रहा है इसके पीछे कोई बहुत ही एक गंभीर विषय है कि एक सील्ड कवर के अंदर कुछ एक स्टेटमेंट ने सरकार दिया था और गवर्नमेंट ने खुद कहा दीज स्टेटमेंट्स अपीयर टू हैव बीन बेस्ड ऑन अ नोट सबमिटेड बाय द यूनियन ऑफ इंडिया अलोंग विद द प्राइसिंग डिटेल्स इन टू सील्ड कवर्स एंड दीज सील्ड कवर्स वर सबमिटेड टू दिस ऑनरेबल कोर्ट इन कंप्लायंस विद द ऑर्डर डेटेड 31st October 2018 व्हिच हैड डायरेक्टेड एटसेट्रा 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 आप जरा ये बहुत ही एक जटिल विषय है और आप वकील साहब हैं आप जरा सरल भाषा में समझा दीजिए लोगों को कि ये जजमेंट और ये सरकार की ये एप्लीकेशन का मतलब क्या है और यहाँ से हम कहाँ कैसे आगे बढ़े देखिए जैसा आपने कहा कि ये स्टेटमेंट तो जजमेंट में है अगर उसको आप देखिए तो नेचर ऑफ दैट स्टेटमेंट इज वेरी categorical and clear. It उसमें कोई किसी प्रकार का कोई doubt का reflection नहीं है लिहाजा जाहिर होता है कि यह सवाल उठेगा कहाँ से आया अब अगर इसको इस context में देखें आप petition के तो petition में कोई pleading नहीं है
संबंध में. सरकार की तरफ से कोई प्लीडिंग नहीं है इस संबंध में ऑन ओथ. प्लीडिंग के नाम पे केवल एक नोट है कॉन्फिडेंशियल सील्ड कवर में. और ये नोट किसी ने देखा नहीं? किसी का दस्तखत है कि नहीं हमें मालूम नहीं है. वी आर टोल्ड कि अनसाइंड है. दैट्स व्हाट दी वी हैड रेड लॉट्स ऑफ प्लेसेस कि अनसाइंड है. सो वेरीफाइड नहीं है, साइंड नहीं है. एक स्टेटमेंट है केवल प्लीडिंग के नाम पे जिसके जजों ने रिलाई किया है. अब अगर एक जज इस तरह का क्लियर कैटेगोरिकल स्टेटमेंट देता है अपने जजमेंट में तो जाहिर है कि वो किसी बात पे बेस्ड है. और प्लीडिंग ना होने के कारण एक ही चीज बचती है, वही नोट. तो ये बहुत रीजनेबल अजम्पशन है कि जजों ने उसी नोट पे रिलाय करके ये पार्ट जो है जज का वो आया है. सरकार का एप्लीकेशन बोलिए, मैं भी उस पे आता हूँ. और एक जज ने, आप सही कह रहे हैं कि सरकार का जो मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन वो ये कह रहा है, ये बात इम्प्लाइडली एडमिट करता है. पर अब सवाल ये है कि अगर ये स्टेटमेंट उस नोट से आया है तो जाहिर है सरकार ने मिसलीड किया अगर उस नोट से आया है तो, जो कि सीरियस चार्ज है. मगर वो नोट तो आपको भी मालूम नहीं, हमें भी मालूम नहीं. मैं तो सिर्फ देयरफॉर वी आर इन्फरिंग ओनली. सो एक रीजनेबल इन्फरेंस ये हो सकता है कि वो उस नोट से आया, और वो नोट से अगर आया है तो इसका मतलब ये है कि मिसलीड किया सरकार ने. अब दूसरा इन्फरेंस क्या होगा, विच इज रियली ड्रेडफुल. अगर सरकार ने मिसलीड नहीं किया है, प्लीडिंग नहीं है कोई वेरीफाइड ऑन ओथ, आर्ग्यूमेंट्स हुए नहीं हैं उस संबंध में, तो फिर इसका मतलब जाहिर है कि या तो सरकार ने मिसलीड किया या फिर जजों ने अपना खुद क्रिएट किया, कॉन्कॉक किया. ये तो विच इज अ ड्रेडफुल थिंग. नहीं नहीं, देखिए तीन जजेस हैं. मैं उसी की बात, इसीलिए मैं यहाँ कह रहा हूँ. सो सेकेंड एस्पेक्ट, तो आई थिंक आई वुड बी द लास्ट वन टू बिलीव दैट. तो मेरे पास क्या पॉसिबिलिटी है कि वही फर्स्ट पार्ट कि ये मिसलीड हुआ. अब जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई खरगे साहब की, मुझे राहुल गांधी और जी, तो मुझे ये लगता है कि पैनिक रिएक्शन हुआ सरकार में, बिकॉज मे बी दे फेयर्ड कि प्रिविलेज इशू उठ जाएगा तो और एक्सपोजर होगा, क्योंकि पार्लियामेंट्री कमेटी की बात हो रही है. और अगर प्रिविलेज इशू उठ गया तो फिर मिसस्टेटमेंट ऑफ फैक्ट तो एडमिट हो गया, तो फिर सीएजी भी कॉन्स्टिट्यूशनल एक कंटेम्प्ट ड्रॉ हो सकता है. सो क्वेश्चन ये है कि अब इन्होंने क्या किया कि तीसरा कोर्स निकालने की कोशिश की, जिसको हम लोग कहते हैं कि गवर्नमेंट ट्राइड टू बी टू क्लेवर बाय हाफ. आपने एक मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन मूव कर दी, पर उसमें एडमिट कर रहे हैं कि स्टेटमेंट से ही इन्फरेंस है ये. अब अगर आप ये जो प्लीडिंग अब आ रही है इनके मॉडिफिकेशन में कि साहब जजों ने उसको मिसरीड किया, मिस इंटरप्रेट किया, अब मेरी ये समझ में नहीं आता. और व्याकरण इधर उधर हो सकते हैं, मुझे ये नहीं समझ में आता. नहीं, व्याकरण में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि बहुत, मैं भी ग्रामर में बहुत कमज़ोर हूं इसलिए मैं उसमें नहीं जाऊंगा. अंग्रेजी व्याकरण क्योंकि हम लोग अंग्रेजी बोलना लिखना पढ़ना सीखे बिना व्याकरण के ही सीखे हैं, लिहाजा वो बाई प्रैक्टिस से हो गया. जो भविष्य क्या है, अतीत क्या है और पास्ट क्या है और वर्तमान क्या है. तो अब प्रॉब्लम यह है कि मॉडिफिकेशन ये एडमिट करता है कि इन्फरेंस इज बेस्ड ऑन दी नोट, तो वो तो बात हो गई. अब अगर मिसरीडिंग वाली बात को हम सुने, जैसे मैं कह रहा था कि मेरे लिए ये इम्पॉसिबल है इमेजिन करना कि थ्री लर्नेड जजेस, तीन इंटेलिजेंट होशियार जज हाईएस्ट कोर्ट के, और इसमें चीफ जस्टिस रंजन गोगोई हिंदुस्तान के हाईएस्ट कोर्ट के, तीन पढ़े लिखे जज, एक सिंपल सेंटेंस मिसरीड कैसे कर गए, ये मुझे नहीं समझ में आती बात. दैट इज इम्पॉसिबल टू इमेजिन. अगर सिंगल जज बेंच होती तो चलिए आप बेनिफिट ऑफ डाउट दे देते कि हो सकता है एक जज ने मिसरीड कर दिया, दो कर गए, फिर तीसरा भी कर गया मिसरीड, ये मेरे लिए तो इम्पॉसिबल है इमेजिन करना. आश्चर्य लग रहा है, इम्पॉसिबल है. और देखिए ये तो फैक्ट्स है कि एक बार सीएजी ने कुछ रिपोर्ट पेश कर दी और ये रिपोर्ट तो सांसद में पेश कर दी और सबको मालूम पड़ जाता है. फिर उसके बाद पीएससी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने, ये भी सबको मालूम पड़ जाता है. तो
आई एम एक्चुअली वेरी एस्टोनिश्ड एंड वेरी सरप्राइज. सो देयरफॉर यही मैं आपको पॉइंट आउट कर रहा हूँ. अगर आप देखें तो ये स्टेटमेंट सरकार का इस मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन में क्लियरली इम्प्लाई करता है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली एक एस्पर्जन कास्ट करता है सुप्रीम कोर्ट पे कि तीन जज बहुत सूझबूझ वाले नहीं हैं, जो कि सिंपल ग्रामर नहीं समझ पाए, सिंपल सेंटेंस नहीं समझ पाए. आई मीन विच अकॉर्डिंग टू मी आप कहने चाहते हैं कि भारत सरकार वो जो नोट पेश किया उसमें एब्सर्ड है. इट रियली क्वेयर्स द एंटायर सीन. और झूठ बोलो, यही लग रहा है हमें. तो अगर हम ये नहीं बिलीव कर पा रहे हैं कि तीन जज मिसइंटरप्रेट कर सकते हैं, मिसरीड कर सकते हैं एक सिंपल सेंटेंस को, स्टेटमेंट को इन दी नोट, तो अब मेरे लिए कोई तरह की लैक ऑफ इंटेलिजेंस सुप्रीम कोर्ट को इम्प्यूट करना या कॉन्कॉक्शन का चार सुप्रीम कोर्ट पे लगाना अनइमेजिनेबल है. सर, यू आर अ सीनियर एडवोकेट. अब देखिए क्या व्हाट इज लाइकली टू हैपन फ्रॉम हियर. जो पिटिशनर्स हैं, जो इसमें अरुण शौरी जी, यशवंत सिन्हा जी, प्रशांत भूषण जी, एक रिव्यू पिटिशन और जितने सारे पॉइंट्स आप कह रहे हैं सब वो रिव्यू पिटिशन में लिखा हुआ है. सवाल ये है कि आज सबसे उच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के सामने क्या रास्ता है. What would happen? What are the options before the Supreme Court? मेरे समझ में ऑप्शन बहुत लिमिटेड है. और अब ये सुप्रीम कोर्ट के उन ऑनरेबल जजेस को ये समझना पड़ेगा कि वेदर वो इस बात को एक्सेप्ट करेंगे कि हम मिसरीडिंग का चार्ज, और अगर नहीं एक्सेप्ट करेंगे तो उनको ये बात कहनी पड़ेगी कि आपने मिसलीड किया. कोई और चारा नहीं है. That means, आप कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के सामने दो ही ऑप्शंस हैं. और दोनों ही बुरे हैं. पहला ऑप्शन है कि आपने मिसलीड किया हमको, सरकार ने मिसलीड किया. Second, और दूसरा ये है कि अच्छा फारफेस्ट हाँ आर्ग्यूमेंट एक्सेप्ट कर लें और कहें कि साहब मिसरीड किया है, but then that will create lot of embarrassment. Then that will lead to lots of embarrassment and lots of face saving मुश्किल हो जाएगी. तो दिनेश जी, आप क्या लग रहा है कि ये जो मामला है ये इसका समाधान कुछ जल्दी होने वाले हैं या समय लग जाएगा? कुछ समय लगेगा, क्योंकि अगर आप जहाँ तक मैं समझता हूँ कानून को अगर रैशनल प्रोसीजर अडॉप्ट करेगी कोर्ट, कोर्ट विल हैव टू इस स्टेटमेंट को और एटलीस्ट वो पार्ट ऑफ द स्टेटमेंट को जो कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट में सबमिट हुआ है, वो पार्ट को जिसको ये कह रहे हैं कि आपने मिसकंस्ट्रू किया है, उस पार्ट को कम से कम अदर साइड को दिखाना पड़ेगा. मतलब पिटिशनर्स को दिखाना. अदरवाइज क्या होगा साहब कि आप तो कहिए नोट गोपन नहीं रहेगा. नहीं, नोट को आप गोपनीय रखिए. कुछ पोर्शन आप वो पोर्शन जिस पे भी ये क्लेरिफिकेशन सीक कर रहे हैं वो पोर्शन डिस्क्लोज करना पड़ेगा, बिकॉज़ अदर साइड को अपॉर्चुनिटी देना पड़ेगा. दिनेश जी, ये भी सब लोग आश्चर्य हो गए कि सीएजी रिपोर्ट को रिडैक्ट किया और उसके बाद पीएससी को दिया. ये तो भारतवर्ष के इतिहास में कभी नहीं हुआ. अगर सीएजी एक बार रिपोर्ट पेश करते हैं तो सब लोग इसमें देखिए रक्षा मंत्रालय से उनका राय ले लेते हैं और उसके बाद जब एक बार रिपोर्ट जब तैयार हो जाते हैं फाइनल, जब रिपोर्ट ड्राफ्ट रिपोर्ट से फाइनल रिपोर्ट जब होता है दैट इज अ पब्लिक डॉक्यूमेंट, इट इज प्रेजेंटेड टू पार्लियामेंट. तो ये कैसा हो सकता है कि सीएजी रिपोर्ट रिडैक्ट कर सकते हैं? हाँ, पर इशू देखिए वहाँ जाने पे हम बहुत ज़्यादा उचित इसलिए नहीं समझते कि जैसा कि थोड़ा बहुत हमने अखबारों से पढ़ा, मीडिया में सुना, वो ये है कि रिडैक्टेड रिपोर्ट का नॉर्मल प्रचलन तो नहीं है, पर कभी कभी रिडैक्टेड रिपोर्ट सबमिट हुई हैं किसी सेंसिटिव इश्यूज पे को लेकर. तो अब ये तो फिर अगर रिडैक्टेड रिपोर्ट का चलन है चाहे कम ही हो. नहीं है नहीं सर, आई डोंट नो, मतलब ये एक्चुअली आई एम नॉट कॉन्शियस ऑफ दैट. मैंने बहुत सारे लोगों से बात किया जो भूतपूर्व सीएजी जो भारतीय जनता पार्टी के सांसद थे, कर्नाटक का राज्यपाल थे, टी एन चतुर्वेदी जी, वो फोर्स का रिपोर्ट दिया, उन्होंने कहा
फेयर एनफ, अगर वो ये कहते हैं कि ऐसा कोई चलन नहीं है और ऐसा कोई इंस्टेंस नहीं है, तब आपकी बात सही है कि नहीं हो सकता ऐसा. आज तक तो हमें तो किसी ने बताया, मैं यही कह रहा हूँ. तो इसलिए चूंकि आई डू नॉट हैव कन्फर्म्ड फैक्टर्स दिस वे और दैट वे, सो आई वुड नॉट पॉजिटिवली बी एबल टू कमेंट ऑन दैट. दिनेश जी, आप वकील हैं, आपसे राजनीति के बारे में एक सवाल. जरूर जरूर, मैं काफी दिलचस्पी रखता हूँ. सांसद में रक्षा मंत्री निर्मला सीतारामन ने कहा कि ये बोफोर्स कांड के बाद, बोफोर्स घोटाला के बाद राजीव गांधी चुनाव हार गए थे 1989 में. इस बार नरेंद्र मोदी जी राफेल के मुद्दा के ऊपर वो जीतेंगे, जीत जाएंगे 2019 लोकसभा चुनाव. इसके बारे में ये मेरा आखिरी सवाल है आपसे. देखिए, हमारे समझ से बेहतर जो सवाल होगा वो ये होगा, जिसका जवाब देना चाहिए, जो कि इनकी तरफ से अक्सर आता है सरकार की तरफ से, कि बोफोर्स जो था तो था ही, इतने साल हो गए कुछ उसमें निकला नहीं, हर तरह की सरकारें आईं, अब मे भी हो सकता है अंत में फिर वही नतीजा हो, वी डोंट नो. पर इशू ये है कि जो ये लोग कहते हैं कि करप्शन इशू रफाल पे बेस करके नहीं चल पा रहा है, वो लोग ये बात नज़रअंदाज कर रहे हैं, जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है, कि हम तो ये रोज़ अखबार में पढ़ रहे हैं कि मोदी जी हिंदुस्तान भर में घूम घूम के खुद ही कह रहे हैं कि हम दोषी नहीं हैं. इससे पहले भी बोला था, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा. नहीं, मैं दूसरी बात कह रहा हूँ. मैं ये कह रहा हूँ कि अगर दिस हैज़ नॉट कट मच आइस अमंगस्ट द पीपल, तो मोदी जी बार बार तो आप बार बार हर पूरे हिंदुस्तान के कोनों कोनों में एक्सप्लेनेशन क्या दे रहे हैं, क्यों? इसका मतलब आप डर रहे हो ना कि इसका इम्पैक्ट हो रहा है, एटलीस्ट टीयर वन और टू में है सिटीज़ में, मे बी वो ट्रिकल डाउन करे गांव की तरफ, तो लिहाजा आप उसी को प्रिवेंट करने की कोशिश कर रहे हो. देखिए, किसी एक इशू की वजह से आप हारते हारते या जीतते चुनाव नहीं है, एक ओवरऑल परसेप्शन की वजह से हारते जीतते हैं. सवाल ये है कि परसेप्शन कहाँ बैठ रहा है सरकार के बाबत, ये देखने की बात है. किसान वाला इशू, जॉब वाला इशू, करप्शन इशू, ये सब सब मिल के ही इम्पैक्ट करेंगे, और समय एक कोई इशू रेलेवेंट नहीं होगा एंटायरली. और समय बताएंगे जी, पर उसका इम्पैक्ट है, क्योंकि जब प्रधानमंत्री खुद एक्सप्लेनेशन दे संसार भर में घूम के, तो इसका मतलब जाहिर है वो देख रहे हैं कि इसका इम्पैक्ट है. धन्यवाद दिनेश जी, और समय बताएंगे, अभी भी कुछ महीना बाकी है. ये राफेल का मुद्दा सचमुच चलेगा, इसका असर आम वोटर, आम आदमियों को कुछ पड़ेगा कि नहीं, मगर ये जो कहानी है इसमें एक चीज आप, मैं अगर इजाजत दें आप, हाँ, तो मैं कहना चाहता था वो जो आपने बात की खरगे साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का इम्पैक्ट हुआ कि इन्होंने तुरंत मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन लगाई. मेरी ये समझ है, अपनी लिमिटेड समझ है, हालांकि उनकी बीजेपी में बहुत बड़े बड़े विद्वान वकील हैं, कि ये बड़ा पैनिक रिएक्शन था, और उस पैनिक रिएक्शन में ये गलती कर दे गए. ये एफिडेविट नहीं फाइल होना चाहिए था, मेरी अपनी राय है पर्सनल, मैं नहीं कभी देता. Okay. नहीं होना चाहिए था, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट को बड़े ऑड सिचुएशन में डाल रहा है. सो टुडे टाइम विल टेल व्हाट विल हैपन, जी, बट द ऑप्शंस दैट आर बिफोर द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया गेटिंग लिमिटेड आर लिमिटेड, एंड बोथ ऑफ देम विच शो द वर्किंग ऑफ द हाईएस्ट कोर्ट ऑफ द लैंड इन not so good light. In fact, 100% the modification application does reflect that, okay. And therefore government has to redact. Okay. Thank you once again, Dinesh ji, for coming to the thank studio. Thank you so much. Thank you very much to you. Explain in simple language what are the options before the Supreme Court of India as far as the Rafale matter is concerned, and both those options will not throw this country's government, and this country's apex court in good light. Thank you very much for being with us on this program, and keep watching
Newsclick.